सिगरेट पीना हो तो टोटल की पियो, जो खांसी होने से बचाती है। प्यार करना हो तो वकील की लड़की से करो, जो फांसी होने से बचाती है। सिगरेट पीना हो तो टोटल की पियो, जो खांसी होने से बचाती है। प्यार करना हो तो वकील की लड़की से करो, जो फांसी होने से बचाती है।